चीखने चिल्लाने को इंग्लिश में स्क्रीमिंग या येलिंग कहा जाता है। खराटे लेने को इंग्लिश में स्नोरिंग कहते हैं या टू स्नोर। डकार लेने को इंग्लिश में बर्प्ड या बर्पिंग कहा जाता है। जमाई लेने को इंग्लिश में यॉन या यॉनिंग कहा जाता है। आह भरने को इंग्लिश में साई या टू साई